Come. Board is waiting for you. Hurry up. Take a chalk. Four cardinal points. We were discussing regarding a relief. Relief is an important factor which is affecting the climate of India. Climate of India, because when the winds are blowing. Hurry up. No. Cardinal points first. Hurry up. Come, Havish. Sorry? Havish, cardinal points. So relief. Relief is an important factor through which the climate of India has affected. For example, when the southwest monsoon winds are blowing, these are moving from the Indian Ocean towards as a northern plains of India. When they are striking over as a western ghat, Sahyadris, their windward sides has received a plenty of a rainfall comparatively leeward sides. Leeward side is the opposite side of the mountains. One example is there, Bombay has located on a coast of India in a leeward sides of western ghats. Pune is located. Total distance, land distance in between of these two points as a Bombay to Thane is a 160 kilometers. Bombay receives a 200 centimeters annual rainfall, whereas the Thane, Pune, they are receiving as a 50 centimeters annual rainfall. Such huge differences due to the relief, such western ghats are there. If the western ghats not located on their position, then what will be happen in a under such circumstances in Maharashtra? Maharashtra mein rain record nahi hogi. ठीक है ना, बॉम्बे में कभी भी एक्सेसिव रेन होगी नहीं. दिस दैट रेन हैज अकर ड्यू टू द सच विंड्स व्हिच आर स्ट्राइकिंग ओवर द वेस्टर्न घाट्स एंड कॉज द रेनफॉल. दे कॉज द रेनफॉल. इफ एनी ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन बैरियर हैज कम्स ऑन अ पाथ ऑफ अ विंड्स, इट लीड्स टू द रेनफॉल इन अ सर्टेन एरियाज. अनदर एग्जाम्पल, इन पंजाब, होशियारपुर, पठानकोट, नवांशहर, फिरोजपुर, पटियाला एंड रोपड़, these districts are experiencing more rain comparatively to southwest of Punjab. Southwest, Jatin, can you give me the names of our districts in a southwest of Punjab? Very good. Any other? Amritsar. Amritsar has lies in a northwest, southwest. Jalandhar in a central. Ab Jalandhar mein reh rahe ho. Aapko pata nahi Jalandhar center mein padta hai. Jalandhar, Ludhiana, center of the Punjab. Jatin, you are not familiar with the state. S-O-O-N, monsoon. The term derived from the Arabic word mausim, M-A-U-S-I-M, which means seasons. S-E-A-S-O-N, seasons. So monsoons makes the break in between of a winter's summers and winters. इन दोनों के बीच में ब्रेक लाते हैं मॉनसून्स. समर्स का टाइम पीरियड होता है अप्रैल मई, उसके बाद जून में मॉनसून्स आते हैं. जून, जुलाई, अगस्त एडवांसिंग मॉनसून विंड्स, सितंबर, अक्टूबर रिट्रीटिंग मॉनसून विंड्स, नवंबर बिगिनिंग ऑफ विंटर्स. समर्स और विंटर्स के बीच में ब्रेक, सीजन्स की ब्रेक लाते हैं मॉनसून्स. हाँ जी, मॉनसून अभी मॉनसून चल रहा है. ये मॉनसून रिट्रीटिंग मॉनसून विंड्स हैं. इन एडवांसिंग मॉनसून विंड्स, विंड्स आर मूविंग फ्रॉम अ साउथ टुवर्ड्स अ नॉर्थवर्ड. एट दैट टाइम द हाई प्रेशर डेवलपिंग ओवर इंडियन ओशन, लो प्रेशर कंपैरेटिवली ओवर प्लेन्स ऑफ इंडिया. दैट्स व्हाई विंड्स आर मूविंग फ्रॉम साउथ टुवर्ड्स नॉर्थवर्ड. दीस विंड्स आर नोन एज अ सी ब्रीजेस. सी ब्रीज, हाँ जी, ड्राई सीजन के बाद स्टार्ट होती हैं, जून में स्टार्ट हो जाती हैं. जो एक्सपेक्टेड टाइम है मॉनसून का इंडिया में फर्स्ट वीक ऑफ जून, वो कभी पहले आ जाते हैं, लेट होंगे. अगर वो फिक्स टाइम पीरियड में आ रहे, फर्स्ट वीक जून तक आ रहे हैं केरला के कोस्ट तक, वो साल नॉर्मल मॉनसून का माना जाता है. उसके पीछे अलग चीज थ्योरी एक और है, बाद में बताएंगे, ठीक है. सो मॉनसून, एडवांसिंग मॉनसून सीजन इज अ जून, जुलाई, अगस्त, उसके बाद विंड्स मूव करती है नॉर्थ टूवर्ड साउथवर्ड. दीज आर नोन एज लैंड ब्रीजेस. विच आर ब्लोइंग इन अ मंथ ऑफ September and October. These winds are known as a retreating monsoon winds. Clear?
So mechanism of monsoons. Monsoons are generally influenced by the pressure belts. Atmospheric pressure. Abhish Basi, atmospheric pressure means? Atmospheric pressure. जो एयर से होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो एयर से होता है, कोई और प्रेशर भी होगा फिर, सभी एयर से ही होते हैं, जो ट्यूब के अंदर होता है वो भी एयर भरी होती है, ये कहते हैं अलग होते हैं, वो अलग होते हैं, वर्ल्ड डिवाइडेड इनटू सेवन प्रेशर बेल्ट्स. Pressure exerted by the mass of air, the volume of air is the atmospheric pressure. Atmospheric pressure, Basi ji. Atmospheric pressure. 0 degree. 0 degree. Equatorial low pressure belt. Equatorial low pressure belt. 0 degree. Equatorial low pressure belt. Equatorial low pressure बेल्ट. हाँ जी, लो प्रेशर होता है क्योंकि टेम्परेचर हाई रहता है. हाई टेम्परेचर मेक्स द विंड्स वार्मर, वार्मर विंड्स बिकम्स द लाइट एंड लाइट विंड्स आर राइजेस इन अपवर्ड डायरेक्शन. वहां एयर की विंड्स की प्रेजेंस कम होगी. विंड एंड एयर में डिफरेंस क्या होता है विश? यस, विंड ब्लो करती है और एयर वो खड़ी रहती है, वो खड़ी रहेगी. फिर वेट, इसलिए मैंने कहा था वेकअप. वेकअप आपको याद नहीं है मैंने क्यों कहा. चलो, मिक्सचर ऑफ गैसेस इज एयर, मूविंग एयर इज नोन एज अ विंड. सिंपली सेट डाउन, जहां विंड की प्रेजेंस ज्यादा होगी वहां हाई प्रेशर होगा. किन एरियाज में होगा? यस, बी बेल्ट. किन एरियाज में प्रेजेंस ऑफ विंड? इट विल बी एज अ मोर कूल्ड वेदर कंडीशंस. व्हेन विंड्स आर कूलर दे बिकम्स एज अ हेवियर. हेवी विंड्स लाइज नियर द सरफेस ऑफ द अर्थ क्रस्ट. सेट प्रॉपरली बॉयज, सेट प्रॉपरली. इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट. मैं टेबल नहीं बना रहा हूं कोई. देयर आर सेवन प्रेशर बेल्ट्स आर देयर. प्रेशर बेल्ट्स, जतिन, प्रेशर बेल्ट्स. यस, बट दिस इज इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट. वन सिंगल बेल्ट. 0 to 30 degree north. 30 degree north. 30 degrees south. 30 डिग्री साउथ वो कैंसर है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड कैप्रिकॉन है. हाँ, ट्रॉपिक, सॉरी, दिस इज अ सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट इन बोथ हेमिस्फीयर्स. बोथ हेमिस्फीयर्स. अगर ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट नहीं, सब ट्रॉपिकल है, सब ट्रॉपिकल. रीजन क्या है? ट्रॉपिकल एरियाज आर एक्सटेंडेड टिल द 23.5 degree north एंड साउथ, उसको ट्रॉपिक्स कहते हैं. उसके ऊपर वाले एरिया सब ट्रॉपिकल है. फॉर एग्जाम्पल, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास टू द गुजरात, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, इन एरिया से क्रॉस करती है. जो एरिया से इसके ऊपर है वो सब ट्रॉपिकल है, जो इससे नीचे है वो सब ट्रॉपिकल है. पंजाब लाइज इन सब ट्रॉपिकल पार्ट्स ऑफ इंडिया. जो इससे ऊपर है वो सब ट्रॉपिकल है, जो इससे नीचे है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से वो ट्रॉपिकल है. महाराष्ट्र ट्रॉपिकल में है, केरला ट्रॉपिकल में है, पंजाब इज लाइज इन सब ट्रॉपिकल रीजन. हो गया इतना. नाउ दिस इज एज अ सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट. High pressure belt.
subtropical high pressure belt in both hemispheres. Clear? Next chapter में monsoons का mechanism इन तीन pressure belt से related है, ठीक है ना? Total 7 pressure belts होती हैं. Next 60 degree north, 60 degree south, subpolar low pressure belt, subpolar low pressure belt both hemispheres, in northern hemisphere in southern hemisphere, subpolar low pressure belt. Uske baad at 90 degree north polar high pressure belt in 90 degree north and 90 degree south. Yes, your turn. हाँ जी बताते हैं. हाँ जी, पोलर हाई सबसे ऊपर. सो देयर आर टोटल नंबर ऑफ 7 प्रेशर बेल्ट्स आर देयर, 1 2 3 4 5 6 7. क्लियर? हाँ जी बोलिए. लो और हाई में फर्क क्या होता है? विंड्स मूविंग फ्रॉम द हाई टू लो प्रेशर एरियाज. हाई प्रेशर तब डेवलप होगा जब कोल्ड विंड्स लाइज इन अ नियरर सरफेस. ठंडी हवा हैवी होती है, वो सरफेस के साथ रहेगी. जब व्हेन द विंड्स आर बिकम्स एज अ वार्मर, दे बिकम्स एज अ लाइटर. लाइट ऑब्जेक्ट्स आर मूविंग इन अपवर्ड डायरेक्शन. ठीक है, जब वो ऊपर जाएंगी उसकी जगह ठंडी हवा ठंडे एरिया से आकर गर्म एरिया की ओर चलेंगी. ठीक है ना? इतना क्लियर है? विंड्स आर मूविंग फ्रॉम अ हाई प्रेशर टू द लो प्रेशर एरियाज. High pressure towards the low pressure areas. Winds generally move ऐसे ही करती है. ठीक है ना? Till there any questions? चले आगे. हाँ जी. Pressure belts. Pressure which has exerted by the mass or volume of air is the atmospheric pressure. In certain areas where equal number of a pressure of air has present, उसको pressure belt कहा गया. For example, 0 degree earth के ऊपर जिन areas में equator cross कर रहा है, उन सभी areas में लो प्रेशर डेवलप हो रहा होगा. ठीक है ना? और कोई? एनीबडी एल्स? ऑनलाइन ऑफलाइन? पोलर हाई प्रेशर बेल्ट 90 डिग्री नॉर्थ 90 डिग्री साउथ. हाँ जी, आपके आते हैं वहीं पर, वहीं आएंगे हम. नाउ हैविश ने क्वेश्चन किया, पोलर हाई आप कह रहे हैं फ्रीजर जोन के अंदर टेम्परेचर लो होता है थ्रू आउट द ईयर. यही कहा आपने? इन्होंने यही कहा कि फ्रीजर जोन के अंदर जो नॉर्थ अंटार्कटिक आर्कटिक सर्कल है या भी अंटार्कटिक सर्कल है, यही कहा आपने? हाँ, आर्कटिक सर्कल अंटार्कटिक सर्कल कोल्ड वेदर कंडीशन होती है. ठीक है, फिर भी आप कह रहे हैं यहाँ पर सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट डिवेलप हो रही है. कारण है सच वार्मर इक्वेटोरियल ocean currents which are moving from equator towards the poleward areas, they are increasing the surface temperature of these regions. In areas mein temperature badh jata hai comparatively polar areas, isliye yahan par low pressure develop hota hai. Theek hai na? Theek hai, kuch cheeze maine bhi extra add ki kyunki ye arctic circle hai, thanda area hai, yahan par low pressure kaise develop hoga? Low hi hoga. Warm equatorial ocean currents, when they are moving from equator towards poleward, they are increasing temperature in this zone. ठीक है ना? इस कारण low pressure होगा. जब गर्मी होगी तो low pressure होगा, जब सर्दी होगी तो high pressure होगा. किधर? यहां high होगा, यहां low होगा. 60 degree north और south के ऊपर low pressure होगा. Canada के through temperate regions में आता है Canada. Canada, Russia temperate में आएगा. इन एरिया 60 डिग्री नॉर्थ साउथ. ठीक है, एनी अदर? सॉरी, इक्वेटोरियल ओशन करंट. ओशन करंट क्या होती है? व्हाट इट मींस ओशन करंट? हैविश सेड ओशन करंट्स आर द वेव्स. वेरी गुड. फिर सी वेव्स क्या होती है? होती है सी वेव. वर्ड है सी वेव, इज अ वर्ड. ओशन करंट इज ऑल्सो अ वर्ड विच हैज एसोसिएटेड विद द वॉटर बॉडीज. हैविश सेड
waves occur on a oceans is a ocean currents. Then what it means the sea waves? Ocean ki waves ko ocean waves kehte hain. Par ocean currents puchha. Anybody? जो सी टू लैंड आ रही हैं, वो तो सी ब्रीजेस हो गई ना, विंड्स हो गई, सी ब्रीजेस. यस जयदेव, चलो. तो एंटी क्लॉकवाइज, जसलीन सेड 24 आवर्स टेकन बाय द अर्थ टू कंप्लीट इट्स वन रोटेशन. ड्यू टू द रोटेशन देयर इज अ फोर्स एक्सर्टेड ऑन अ सरफेस ऑफ अर्थ इज अ कोरिओलिस फोर्स. दैट कोरिओलिस फोर्स Coriolis force, winds diverted as a left hand side in southern hemisphere. Clear? Yes. वो नहीं मिलेगा.